नमस्कार दोस्तों, आज हम एंड्रयू मार्वल की पोयम थॉट्स इन अ गार्डन को लाइन बाय लाइन समझेंगे। इसकी हर पंक्ति को सीधा दिलचस्प अर्थ भी देखेंगे। एंड्रयू मार्वल ने इस पोयम में बताया कि इंसानी महिमा से ज़्यादा शांति, निर्दोषिता और प्रकृति का सुकून बड़ा है। चलिए इसका लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन समझते हैं। हाउ वेनली मैन देमसेल्स अमेज। लोग बेकार में अपने कर्तव्यों पर हैरान परेशान होते हैं, अपनी ही उपलब्धियों को बढ़ा चढ़ाकर देखते हैं। टू विन द पाम द ओक और बेज। पाम, ओक, बेज विजय के ताज क्राउन्स के प्रतीक हैं। लोग इन सम्मानों को जीतने को जीवन का मकसद बना लेते हैं। एंड देयर अनसेसेंट लेबर्स सी। वो लगातार बिना ठहरे मेहनत करते रहते हैं। क्राउन फ्रॉम सम सिंगल हर्ब और ट्री। और अंत में इन्हीं पेड़ पौधों से बने ताज पहनते हैं, जैसे लोरल का हार। यानी इतनी मेहनत सिर्फ एक छोटे से प्रतीक के लिए। हु शॉर्ट एंड नैरो वर्स शेड। इन पेड़ों की छाया छोटी और सीमित होती है, सम्मान की सीमित स्कोप का संकेत। डस प्रूडेंटली देयर टॉयल्स अपब्रेड। ये छोटी छाया जैसे उनकी लंबी मेहनत का मजाक उड़ाती हो, बताती है कि मेहनत के मुकाबले में इनाम कितना छोटा है। वाइल ऑल द फ्लावर्स एंड ट्रीज डू क्लोज। इसके बजाय बगीचे के सब फूल पेड़ मिलकर टू वीव द गार्लैंड्स ऑफ रिपोज। आराम और सुकून के हार बुन देते हैं। यानी असली इनाम रेस्ट है, ना कि प्रतिष्ठा। फेयर क्वाइट हैव आई फाउंड दी हियर। कवि पूछता है, सुंदर शांति, क्या मैं तुम्हें यहीं पा गया? एंड इनोसेंस योर सिस्टर डियर। और तुम्हारी बहन निर्दोषिता को भी। मिस्टेकन लॉन्ग आई सोट यू देन। मैं बहुत दिनों तक गलत जगह तुम्हें ढूंढता रहा। इन बिजी कंपनीज ऑफ मैन। भीड़ भाड़ व्यस्त सामाजिक जगहों में, पर वहाँ ये दोनों मिलती ही नहीं। योर सेक्रेड प्लांट्स इफ़ हियर ब्लो। अगर इन देवी गुणों को पौधों से कंपेयर करें, ओनली अमोंग द प्लांट्स विल ग्रो, तो ये सिर्फ पेड़ पौधों यानी प्रकृति के बीच ही उग सकती है। सोसाइटी इज़ ऑल बट रूड। सामाजिक जीवन इनके लिए कठोर खुरदरा है। टू दिस डिलीशियस सॉलिट्यूड। इस लज्जत भारी स्वादिष्ट सी तन्हाई के सामने सामाजिक दुनिया कुछ नहीं। नो वाइट नो रेड वॉज एवर सीन। ना सफ़ेदी ना लालिमा। सो एमरस एज दिस लवली ग्रीन। इतनी मोहक कभी नहीं जितनी ये हरियाली है। हरी रंग का प्रेम सबसे गहरा है। फॉन्ड लवर्स क्रूल एज देयर फ्लेम। आशिक अपनी जलन भरी चाह में कभी कभी कठोर हो जाते हैं। कट इन दीज ट्रीज देयर मिस्ट्रेस नेम। और पेड़ों की छाल पर अपनी महबूबा का नाम काट कर लिख देते हैं। लिटिल अलास दे नो और हिड। बेचारे इतने नहीं समझते हाउ फार दिस ब्यूटीज हर्स एग्जिट। कि प्रकृति की ये खूबसूरती उनकी महबूबा की खूबसूरती से भी कहीं बढ़कर है। फेयर ट्रीज वेयर सेवर योर बाक्स आई वॉन्ट। हे सुंदर पेड़ों, अगर मैं तुम्हारी छाल पर कुछ लिखूं भी, नो नेम शेल बट योर ओन बी फाउंड। तो सिर्फ तुम्हारा ही नाम लिखूंगा। इंसानी इश्क से ज़्यादा प्रकृति का गुणगान। When we have run our patience heat। जब हमारी जज्बाती गर्मी ठंडी पड़ जाती है। लव हिदर मेक्स हिज बेस्ट रिट्रीट। तो प्रेम का सबसे अच्छा आसरा यही बाग होता है। यहाँ प्रेम शांत रूप ले लेता है। द गोड्स दैट मॉर्टल ब्यूटी चीज। देवता भी जब मानव सुंदरता का पीछा करते थे, स्टिल इन अ ट्री डिड एंड देयर रेस। तो कहानी पेड़ों पर ख़त्म होती, मिठाक में बादल रूप का संकेत। अपोलो हॉन्टेड डेफने सो। जैसे अपोलो ने डेफने का पीछा किया, ओनली दैट शी माइट लॉरल ग्रो। और वो बचने के लिए लॉरल के पेड़ में बदल गई। एंड पेन डिड आफ्टर सिरिंग्स स्पीड। पेन ने स्प्रिंग्स का पीछा किया, नॉट एज अ निम्फ बट ऑर्डर रिड। और वह बचकर रिड सरकान बन गई, जिससे पेन ने बाद में अपनी बांसी बनाई। संदेश, प्रेम का अंतिम सुख भी प्रकृति में शरण लेता है। वॉट वंडरस लाइफ इन दिस आई लीड। कवि उत्साह से कहता है, क्या अद्भुत जीवन जी रहा हूँ। राइप एप्पल्स ड्रॉप अबाउट माई हेड। पके सेब मेरे आसपास गिर रहे हैं। द लूशियस क्लस्टर्स ऑफ द वाइन। अंगूर की रसीली गड़चे
अपॉन माई माउथ डू क्रश देयर वाइन, मेरे होठों पर ही अपना वाइन निकाल देते, इतने पक्के कि मुंह में दबाते ही रस निकल आए। द नेक्ट्राइन एंड द क्यूरियस पिच, नेक्ट्रीन और अजीब सी रसीली पिच, इनटू माई हैंड्स देमसेल्फ डू रीच, जैसे खुद मेरे हाथ में आ रही हो। स्टम्बलिंग ऑन मेलन्स एज आई पास, गुजरते हुए तरबूज खरबूज पर टकरा जाता हूँ, हर तरफ प्रचुरता। एनसेड विद फ्लावर्स आई फॉल ऑन ग्रास, फूलों की बेलों में उलझकर हरी घास पर गिर पड़ता हूँ, प्रकृति का कोमल आनंद। मीनवाइल द माइंड फ्रॉम प्लेजर लेस, इसी दौरान मन शारीरिक सुख से हटकर विद्रोज इनटू इट्स हैप्पीनेस, अंदर की अपनी ही खुशी में समा जाता है, अंतर्मुखी आनंद। द माइंड दैट ओशियन वेयर ईच काइंड, मन एक समंदर जैसा है, हर चीज़ की प्रतिबिंब क्षमता रखता है। डज स्टेट इट्स ओन रिजम्बलेंस फाइंड, जिसमें हर वस्तु अपनी तस्वीर सीधे रूप में दिख जाती है, सोच चीज़ों को समझ लेती है। येट इट क्रिएट्स ट्रांसेंडिंग दिस, पर सिर्फ नकल नहीं, ये उन सब से आगे बढ़कर रचना करता है। फार अदर वर्ल्ड्स एंड अदर सीज, कल्पना में नए संसार नए समंदर बना देते हैं। एनहिलेटिंग ऑल दैट्स मेड, बनाई हुई भौतिक दुनिया को कुछ देर को मिटा देती है। टू अ ग्रीन थॉट इन अ ग्रीन शेड, और सब कुछ समेट कर हरी चीज़ों में एक हरी सोच, एक गहरी शांति ध्यान अवस्था में ले आती है। हियर एट द फाउंटेन स्लाइडिंग फुट, यहाँ झरने के ढले किनारे पर, और एट सम फ्रूट ट्रीज मोजी रूट, या किसी फल पेड़ की कैरी काय से ढकी जड़ के पास। कास्टिंग द बॉडीज वेस्ट असाइड, मैं शारीरिक की पोशाक अर्थात शारीरिक चिंताओं एको एक तरफ रख देता हूँ। माई सोल इंटू द बोज डज ग्लाइड, मेरी आत्मा शकों में फिसल कर चली जाती है, प्रकृति में एक रूप हो जाना। देयर लाइक अ बर्ड इट सिट्स एंड सिंग्स, वहाँ पक्षी की तरह बैठकर गाती है मुक्ति का गीत। देन वेट्स एंड कॉम्स इट्स सिल्वर विंग्स, फिर अपने चांदी से पंखों को तेज और संवारती है आत्मा उड़ान को तैयार। एंटिल प्रिपेयर फॉर लॉन्गर फ्लाइट, और जब तक दूर की उड़ान को पूरी तरह तैयार ना हो। वेव्स इन इट्स प्लम्स द वेरियस लाइट, अपनी प्लम्स में बदलते उजाले को लहराती रहती है, ज्ञान से चमकती। सच वॉज दैट हैप्पी गार्डन स्टेट, यही थी वो सुखमय गार्डन स्टेट ईडन का दौर। वाइल मैन देयर वॉक विदाउट अ मेड, जब आदम वहाँ बिना अपने साथी के चलता था, ईव से पहले। आफ्टर अ प्ले सो प्योर एंड स्वीट, ऐसी पवित्र मधुर जगह में वॉट अदर हेल्प कुड येट बी मेड, और कैसी मदद की ज़रूरत थी, यहाँ अकेलेपन ही पर्याप्त लगता था। बट दैट वॉज बियॉन्ड वॉज अ मोटर शेयर, पर यह सुख आम इंसान की किस्मत में परे था। टू वेंडर सोलिटरी देयर, कि हमेशा के लिए वहाँ अकेले रहे। टू पैराडाइजेज देयर इन वन, अगर ऐसा होता तो जैसे एक में दो स्वर्ग होते। टू लिव इन पैराडाइज अलोन, स्वर्ग में अकेले जीना खुद में दूसरा स्वर्ग होता। कभी सॉलिट्यूड को डबल पैराडाइज बताता है। हाउ वेल द स्किलफुल गार्डनर ड्रू, देखो कितनी खूबसूरती से कौशल माली ने ये स्थान रच दिया। और फ्लावर्स एंड हर्ब्स दिस डायल न्यू, फूल जड़ी बूटियों से बना नया घड़ियाल, जैसे फूलों का संडेल। वेयर फ्रॉम अबव द माइल्डर सन, ऊपर से कोमल धूप। डज थ्रू अ फ्रेगनेंट जोडिक रन, खुशबू भरी जोडिक फूलों के चक्र के ऊपर से गुजरती है। समय का गोला प्रकृति में ही घूमता है। एंड एज इट वर्क्स द इंडस्ट्रियस बीज, और जब ये प्राकृतिक घड़ी चलती है, मेहनती मधुमक्खी भी। कंप्यूट्स इट्स टाइम एज एल एज वी, अपना समय हमारी तरह नाप लेती है, फूल खुलने बंद होने से। हाउ कुड सच स्वीट एंड होलसम हार्स, ऐसे मीठे सेहतमंद पलों को और कैसे नापा उचित होगा। बी रॉकन्ड बट विद हर्ब्स एंड फ्लावर्स, सिवाय जड़ी बूटियों और फूलों के। मार्वल हमें याद दिलाते हैं कि मनुष्यों के ताज छोटे हैं, पर बाग का सुकून बड़ा। जब मन भौतिक दर्द से हटकर ग्रीन थॉट इन अ ग्रीन शेड में समा जाए, दैट्स रियल पीस। अगर आपको ये लाइन बाय लाइन ब्रेकडाउन पसंद आया, लाइक शेयर कीजिए, और अगली क्लास पर मिलते हैं। थैंक यू।